अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक न्यू वीडियो। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एशिया मैकेनिक। तो उम्मीद करता हूं कि आप सब भाई दोस्तों के बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। तो बाकी वीडियो का टॉपिक आपको पता चल गया होगा कि आज किस हवाले से है। बाकी अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले इन्फॉर्मेटिव का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। ये हमारे पास एक सीलिंग फ़ैन मौजूद है। इसमें 3 वायर हैं डिफरेंट कलर की, ठीक है। इनमें से हमें नहीं पता है कौन सी जो है, बाद औक़ात काफ़ी कन्फ्यूज़न का सामना करना पड़ता है। तो इनमें से पता नहीं चल रहा है कौन सी 2 कैपेसिटर की वायर हैं, ठीक है, और कौन सी जो है वो कॉमन हैं, ठीक है। तो इनमें हम आज चेक करेंगे कि कौन सी जो है वो कैपेसिटर की हैं और कौन सी कॉमन है। उसके लिए आपके पास एक सीरीज़ बोर्ड मौजूद होना चाहिए। ये हमारे पास मौजूद है, ठीक है, सीरीज़ बोर्ड। इससे हम चेक करेंगे, ठीक है। तो चेक करेंगे इसको लगा के लीड को। ये लीड जो है मैं इसकी लगा चुका हूँ सीरीज़ बोर्ड में। ये आप देख सकते हैं कि हमारा सीरीज़ बोर्ड जो है वो वर्क कर रहा है, ठीक है। तो एक तार के साथ एक वायर लगा के, यानी कि एक तार के साथ एक जो आपने सीरीज़ बोर्ड में वायर लगाई है उसको आपने लगा के दूसरी जो 2 वायर हैं उनको चेक कर लेना, ठीक है। आया कि उसमें बॉन्डिंग बन रही है, आपस में कनेक्ट हैं, आपस में बल्ब जो है इस पर रोशन होता कि नहीं, ठीक है। तो ये मैं लगा के देख लेता हूँ। तो ये देखेंगे आप इस ग्रे जो अपना ब्राउन वायर है इस पे साथ जो है वो रोशन हो रहा है। इसी तरह दूसरी जो वायर है तो इसके साथ भी बल्ब रोशन हो रहा है। तो यहाँ पे एक नोट करने वाली बात जो कि बहुत अहम है, जो आपने अपने जहनों में बिठा लेनी है, वो बात क्या है कि कैपेसिटर की जो वायर्स होंगी, ठीक है, अगर आपको कैपेसिटर की वायर का पता करना है, जब आप कैपेसिटर की वायर का पता कर लेंगे तो आप जो है उसके जो कनेक्शन है वो बिल्कुल ही इजी हो जाएंगे आपके लिए, ठीक है। तो कनेक्शन जो कैपेसिटर की वायर हैं उनमें सबसे कम बॉन्डिंग होगी, ठीक है। जब हम उन्हें उसके ऊपर अपना जो ये लीड है जो हम लगा चुके हैं सीरीज़ बोर्ड में, अगर उन दोनों तारों पे हम इन तीनों में से कौन जो भी दो तारें होंगी उन पे अगर बल्ब सबसे कम रोशन होगा, ठीक है, यानी कि बहुत कम बॉन्डिंग होगी उनकी आपस में, तो वो आपकी जो होगी कैपेसिटर की वायर्स होंगी, ठीक है। तो बारी बारी जो है आपने चेक कर लेना है, जिस पे सबसे कम बल्ब रोशन होगा 2 तारों पे वो आपकी 2 कैपेसिटर की होंगी, ठीक है। अगर आपको कैपेसिटर की वायर का पता चल जाएगा तो कॉमन आपकी निकल आएगी, ठीक है। तो ये एक जो है मैं लगा चेक कर चुका हूँ। अब इनको दूसरी वायर को मैं लगा के चेक कर लेता हूँ, ठीक है। यानी कि वैसे ही हो गया, ठीक है। अब अगर 2 वायर का आपस में कनेक्शन कम होगा तो आपकी कैपेसिटर की होगी, ठीक है। तो ये आप देखेंगे कि बिल्कुल ही बेमालूम सा जो है वो बल्ब रोशन हो रहा है, ठीक है। तो इससे आपको क्या पता चलेगा, अगर आपका माइंड सेट अगर इस बात पे होगा कि जिस वायर पे कम रोशन होगा बल्ब वो आपकी कैपेसिटर की वायर होंगी, और जिनमें अगर बल्ब एक वायर पे कम रोशन हो रहा है, ठीक है, यानी कि कॉमन के साथ अगर आपको ये 2 वायर का पता चल गया कि ये जो है अपना कैपेसिटर की हैं, और कैपेसिटर के अलावा आपने चक्रों की तार का पता करना है, तो उसके लिए आपको कॉमन के साथ एक तार लगा के दूसरी जो तार है वो इन दोनों में से एक पे लगा लेनी, जिस पे बल्ब जो हो कम थोड़ा सा रोशन होगा वो आपकी जो हो अपना उसकी चक्रों की सीधे चक्रों की तार होगी। तो ये जो है इस पे कम रोशन हो रहा है, ठीक है। अगर कैमरा सही तरह आपको फोकस करके बता रहा हो तो ये इस पे जो है वो कम रोशन हो रहा है। अब जल्दी से मैं इस पे ऊपर कैपेसिटर लगा के इसके कनेक्शन करके आपको चेक करके बताता हूँ कि ये आया कि वर्क कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो टेस्टिंग के लिए मैं एक कैपेसिटर इस्तेमाल कर रहा हूँ, मेरे पास यही पड़ा हुआ है। तो आपको एक इसमें भी एक बात नोट कर लीजिएगा, ये कैपेसिटर जो है ये फर्शी पंखे का, ठीक है, जो कि पेडिस्टल फ़ैन का है कैपेसिटर, ठीक है। तो ये आपने हरगिज़ नहीं लगाना, क्योंकि इसके साथ जो कैपेसिटर पहले से लगा होगा वो आपने लगाना है, ठीक है। वो 2.5 का हो सकता है या 3.5 का हो सकता है, ठीक है। तो इसको मैं लगा के जल्दी से इसे चेक कर लेते हैं फिर कि आया कि ये काम कर रहा है कि नहीं। तो जल्दी से मैं इसकी वायर को लगा लेता हूँ। जी दोस्तों, मैं कैपेसिटर जो है इसको लगा चुका हूँ। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसकी जो ब्लू वायर है वो इसकी चक्रों की है, बाकी इन दोनों पे मैं चला के देख लेता हूँ। तो ये जो है मैं यहाँ पे लगाऊंगा, तो इसके साथ ही ये जो हमारा जो है पंखा चलना चाहिए, ठीक है। तो वायर मैं अच्छी तरह लगा लेता हूँ पहले, ठीक है। तो ये देखेंगे आप, ये हमारा पंखा इसको तरफ को घूम रहा है, ठीक है, इस तरफ को, ठीक है। तो ये ऊपरला हिस्सा घूम रहा है, ठीक है। जब आपने ऊपरला हिस्सा घूमना है ना तो फिर ये समझना कि ये इस तरफ घूम रहा है, यानी कि
इस तरफ एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो जैसे ही हम इसके साथ लगाएंगे तो ये देखेंगे आप इस तरह घूम रहा है। तो इसका मतलब कि ये वाली जो तार है अगर आप इसमें लगा देंगे तो ये आप देखेंगे कि ये पंखा हमारा चल रहा है, ठीक है, ये देखें, ठीक है। तो इस तरह जो है आप जो है इसके कनेक्शन जो है बहुत ही ईजी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। तो बाकी अगली इंशाल्लाह वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए। अल्लाह हाफिज़।